गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स. सो टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस आवर नेक्स्ट चैप्टर दैट इज सेमी कंडक्टर. टिल नाउ वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द कंडक्टर्स, इंसुलेटर्स एंड सेमी कंडक्टर्स एज वेल. इन दैट टॉपिक्स वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द एनर्जी बैंड गैप, कंडक्शन बैंड गैप, फॉरबिडन एनर्जी गैप, अबाउट दीज टर्म्स वी हैव डिस्कस्ड सो फार. And the next is we are going to study about the properties of semiconductor that already I have told you. Firstly, we know about the semiconductor. It's just for your revision purpose. Just see here. Semiconductors, the resistivity is less than the insulator and more than the conductor. As the name clarifies, its meaning semiconductor means it will partially conduct. So its resistivity is less than the insulators and more than the conductor. Second thing is resistance decrease with increase in temperature. That also I have explained to you in the last video session. From there you can see and revise it. Afterwards, the new property is there. On adding impurity, current conduction property change appreciably. This property we will discuss in detail in the coming topic. What they are saying that when we will add any impurity means doping, that you study in the chemistry topics also. Doping means जब हम किसी भी atom में या किसी भी lattice में कोई और atom की impurity add कर देते हैं तो उसकी conductivity हो जाती है increase. So on adding impurity, current conducting properties change appreciably. Impurity can be arsenic or gallium. So next, what we are having, effect of temperature. What is the effect of temperature on semiconductor? At low temperature, जब हमने semiconductor को बिल्कुल भी energy नहीं दी है, ना ही कोई temperature है उसका, at low temperature, or I can say 0 degree Celsius, 0 degree पे रखा है, temperature 0 degree है, then semiconductor behave as a perfect insulator. Since the covalent bond are very strong, about covalent bond we have studied in standard 10th also. Covalent bond बनते कैसे हैं? By the sharing of electrons. For example, just see, I have this example, CCl4. We know carbon has its 4 valence electron. Carbon has its 4 valence electron, and what we have to do, we have to make the covalent bond with the 4 valence electron of the carbon atom. So I'll take chlorine has valency. What is the configuration for chlorine? 2, 8, 7, means it needs one more electron to complete its outermost shell. So I'll bring 4 chlorine atom. One chlorine I'll place here. Now we know one valence electron is there for chlorine. So it will make bond with the 4 electrons of the carbon, and it is forming the covalent bond. This type of bond formation is called the covalent bonding, in which electrons are shared with each other, not exchanged, they are shared. In covalent bond there is no ion formation. So come to the topic. What we were saying, that at low temperature, semiconductor behaves as a perfect insulator. Since the covalent bonds are very strong, there's no free electrons available. You can see here, no free electron is there. All the electrons are bounded. Now, what is the effect of temperature? Suppose I am giving the temperature or I am providing additional energy, what will happen? Just see this diagram, maybe that we have done in chemistry part also. What we are having, I took silicon lattice. What do you mean by lattice? Lattice kya hota hai hamare paas? Jab maine silicon atom ke, sorry, silicon 4, 5, 6, yahan pe maine 9 atoms liye, 9 atoms ko ek कॉम्बिनेशन में रख दिया, दैट कॉम्बिनेशन ऑफ सिलिकॉन एटम इज कॉल्ड द लैटिस. अब सिलिकॉन के भी क्या होते हैं? 4 वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं. हाउ मेनी वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स आर देयर? 4 वैलेंस इलेक्ट्रॉन. व्हाट इज द कॉन्फिग्रेशन फॉर द सिलिकॉन? सिलिकॉन की कॉन्फिग्रेशन होती है, एटॉमिक नंबर इज 14, 2, 8, 4. अब इसका भी सेकेंड में 8 है, फर्स्ट में 2 है. वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हैं? 4. इसको इसका भी कोवलेंट बॉन्ड बनेगा, एज वी हैव डन इन द कार्बन टेट्राक्लोराइड. सिलिकॉन के केस में भी कोवलेंट बॉन्ड बन सकता है, बिकॉज इट इज हैविंग 4 वैलेंस इलेक्ट्रॉन. इट्स हैविंग द ऑप्शन टू मेक बॉन्ड विद 4 मोर इलेक्ट्रॉन. तो मैं क्या करूँगी, इसकी कोवलेंट बॉन्डिंग के लिए सिलिकॉन एटम ही ले आऊँगी. सो
Here also I have silicon, silicon, silicon. These all atoms are of silicon which has four valency. अब इसके फोर हैं, 1, 2, 3, 4. ये मैंने एक एक जो शेयर करवाया है वो सिलिकॉन के दूसरा है, ये दूसरे इलेक्ट्रॉन. सिलिकॉन के अपने कितने हैं, 1, 2, 3, 4. और ये दूसरा वाला जो इलेक्ट्रॉन है वो साथ वाले नेबरिंग एटम का है. इसका भी जो दूसरा वाला इलेक्ट्रॉन है नेबरिंग, मतलब हर सिलिकॉन के अपने वेलेंस इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, 4. बट मैंने उसके बॉन्ड को कोवलेंट बॉन्ड में कन्वर्ट करने के लिए और सिलिकॉन एटम्स यहाँ पे अरेंज कर दिए, सो दैट कोवलेंट बॉन्ड कैन बी फॉर्म. अब जब तक ये इलेक्ट्रॉन्स बॉन्ड में हैं, कोवलेंट बॉन्ड में हैं, तो ऑब्वियसली दे कैन नॉट कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी, बिकॉज फॉर द कंडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी वी नीड फ्री इलेक्ट्रॉन्स. अब इलेक्ट्रॉन्स को फ्री कैसे करें, वी हैव टू अप्लाई द एक्स्ट्रा एनर्जी और थर्मल एनर्जी, और वी हैव टू इंक्रीज द टेम्परेचर. एडिशनल एनर्जी वी विल प्रोवाइड बाई इंक्रीजिंग द टेम्परेचर. अब जस्ट सी दिस थिंग, जब मैं टेम्परेचर इंक्रीज करूँगी या एडिशनल एनर्जी प्रोवाइड करूँगी, मेरे यहाँ पे क्या है, दो इलेक्ट्रॉन्स है. जब मैं एडिशनल एनर्जी प्रोवाइड कर रही हूँ तो कहीं से भी, नॉट पर्टिकुलरली फ्रॉम हेयर, कहीं से भी, आई एम जस्ट गिविंग द एक्सप्लेनेशन. जब मैं एक्सटर्नल एनर्जी प्रोवाइड कर रही हूँ तो ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से जंप होके ये लेटेस्ट स्पेस में चला जाएगा. ये बीच में जो है दैट इज कॉल्ड द लेटेस्ट स्पेस. यहाँ पे तो इलेक्ट्रॉन्स फॉर्म, बॉन्ड फॉर्म हो रही है, ये बीच वाली को मैं क्या कहूँगी, लेटेस्ट स्पेस. जब मैंने एडिशनल एनर्जी प्रोवाइड करी तो इलेक्ट्रॉन, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन था पहले, तो इलेक्ट्रॉन जंप होके यहाँ पे चला गया, एंड दैट इज नाउ फ्री इलेक्ट्रॉन. अब ये कंडक्ट कर सकता है इलेक्ट्रिसिटी. अनदर इम्पॉर्टेंट थिंग, जब ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से जंप होके ये लेटेस्ट स्पेस में जा रहा है, इट विल क्रिएट होल ओवर देयर. जब भी इलेक्ट्रॉन, जब हम अपनी कोई सीट छोड़ के जाते हैं तो पीछे स्पेस बन जाती है, सेम है. इलेक्ट्रॉन जब जंप होके इस साइड से आगे जाएगा, लेटेस्ट स्पेस में जाएगा, तो यहाँ पे क्या क्रिएट हो जाएगा, होल, दैट इज कॉल्ड एज अ वैलेंस होल, एंड दैट इज कॉल्ड द कंडक्शन इलेक्ट्रॉन. नेक्स्ट अगेन, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे हमारे पास क्या है, होल के लिए स्पेस है. जो होल यहाँ से शिफ्ट होके, सॉरी, होल यहाँ पे जाएगा और शिफ्ट होके क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन बन जाएगा. यहाँ पे भी मैंने किया है, इलेक्ट्रॉन था यहाँ पे, इलेक्ट्रॉन जंप होके उसको एडिशनल एनर्जी मिली, वो जंप होके लेटेस्ट में आ गया, यहाँ पे क्या क्रिएट हो गया, होल क्रिएट हो गया. तो ये हमारे पास क्या है, कंडक्शन इलेक्ट्रॉन. ऐसे इलेक्ट्रॉन्स क्या होते हैं, हमारे पास फ्री हो जाते हैं. ये वाले हमारे पास इलेक्ट्रॉन्स क्या है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन, विच आर फ्री, दे आर कॉल्ड एज अ कंडक्शन इलेक्ट्रॉन. होप यू आर गेटिंग दिस थिंग. अब वट इज बेसिकली वट इज द इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर, यू कैन राइट ऑल्सो दैट एट वेरी लो टेम्परेचर सेमी कंडक्टर क्रिस्टल बिहेव एज परफेक्ट इंसुलेटर सिंस कोवलेंट बॉन्ड्स आर वेरी स्ट्रॉन्ग एंड नो फ्री इलेक्ट्रॉन्स आर अवेलेबल. एट रूम टेम्परेचर, जब रूम टेम्परेचर हम देते हैं, दैट इज 273 केल्विन, सम रूम टेम्परेचर इज प्रोवाइडेड, कोवलेंट बॉन्ड्स आर ब्रोकन ड्यू टू थर्मल एनर्जी सप्लाइड टू द क्रिस्टल ड्यू टू द ब्रेकिंग ऑफ बॉन्ड. अब जब थर्मल एनर्जी प्रोवाइड कर दी, बॉन्ड्स ब्रेक होने शुरू हो जाएंगे, सम इलेक्ट्रॉन बिकम फ्री, तो इलेक्ट्रॉन्स क्या हो जाएंगे, थोड़े बहुत फ्री, लाइक हियर, विच वर इंगेज इन द फॉर्मेशन ऑफ दीज बॉन्ड्स. फर्स्टली दे वर इंगेज इन द फॉर्मेशन ऑफ दीज बॉन्ड्स, बट आफ्टरवर्ड्स दे विल बिकम फ्री. सो जब ये इलेक्ट्रॉन्स फ्री हो जाएंगे तो ये कहाँ पे चले जाएंगे, लेटेस्ट में. अब हमने सिर्फ क्या किया है, वी हैव प्रोवाइडेड ओनली द टेम्परेचर, थर्मल एनर्जी वी हैव गिवन, वी हैव नॉट गिवन द एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड. जब इलेक्ट्रिक फील्ड देंगे देन देयर विल बी द न्यू कॉन्सेप्ट. सो जस्ट सी दिस थिंग, व्हाट विल हैपन व्हेन द टेम्परेचर विल बी इंक्रीज्ड. The next concept we will discuss about the on applying the external electric field. Hope you got this thing very clearly. Still, if you have any kind of doubt or query, you can consult me anytime.